से। उम्मीद करता हूँ सब भाई दोस्तों, क्योंकि पहले आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, क्योंकि रोज़ की मज़ीद अच्छी वीडियो आप भाइयों को मिलती रहेंगी। पहले आप सब भाइयों को मेरी तरफ से ईद मुबारक। सब जो भी मेरे सब्सक्राइबर हैं सबको ईद मुबारक। और माशाल्लाह काफ़ी सारा हमारे डेरा गाजी खान में माल है, जिसमें इन्हें रब्ता करके आना है इंशाल्लाह ज़रूर आए। जायज़ मुनासिब कीमत में इंशाल्लाह उसे बकरे मिलेंगे। राजनपुरी बकरियाँ हर साइज़ की माशाल्लाह। और राजनपुरी बकरियों में माशाल्लाह काफ़ी ज़्यादा फ़ायदा है, क्योंकि ये 2-2, 3-3 बच्चे देती हैं राजनपुरी बकरियाँ। और हमारे पास ओरिजिनल ब्रीड है प्योर राजनपुरी। ये चीज़ चेक करें क्वालिटी माशाल्लाह इसकी, बहुत ही प्यारी क्वालिटी है माशाल्लाह। और बहुत ही खूबसूरत बकरियाँ हैं बिल्कुल। ये आप बकरियाँ देख सकते हैं, बिल्कुल एक से बढ़कर एक बकरी है। और नायाब हीरे हैं बिल्कुल माशाल्लाह। सारी 4 सेल हैं। जिस महीने डेरा गाजी खान में विज़िट करना है ज़रूर करें इंशाल्लाह। जायज़ मुनासिब कीमत में आपको जानवर मिलेंगे और खूबसूरत माशाल्लाह बिल्कुल एक से बढ़कर एक चीज़ मिलेगी। और टॉप क्लास क्वालिटी के माशाल्लाह बकरा। ये देखें, ये ब्रीडर माशाल्लाह सबका। सारी बकरियाँ माशाल्लाह इसी से क्रॉस हो गई हैं बिल्कुल। ये चीज़ देखें क्वालिटी इसकी, बहुत ही प्यारी क्वालिटी है माशाल्लाह। बकरियाँ दिखाई जा रही है, ये इनकी बकरियों की क्वालिटी चेक करें माशाल्लाह, बहुत ही प्यारी बकरियाँ सारी। और सारी इसी बकरे से क्रॉस हो गई है। ये माशाल्लाह आप देखें, सारी बकरियाँ बिल्कुल इसी बकरे से क्रॉस हुई हैं। ये ब्रीडर आप चेक करें, इसकी लंबाई, झालर, मुंह बिल्कुल ओके माशाल्लाह, खूबसूरत चीज़ है। और ये बकरियां देखें माशाल्लाह, बहुत ही प्यारी बकरियां खड़ी हुई हैं डेरा गाजी खान में। सारी माशाल्लाह 4 सेल हैं बिल्कुल। और ये बहुत ही प्यारी चीज़ें माशाल्लाह हमारे पास खड़ी हुई हैं 4 सेल। मोहम्मद राशिद गोट फार्म डेरा गाजी खान, बहुत ही प्यारी चीज़ें हैं। जिस पर इन्हें विजिट करना है ज़रूर करें इंशाल्लाह। जायज़ मुनासिब कीमत में आपको जानवर मिलेंगे और खूबसूरत माशाल्लाह बिल्कुल, बहुत ही अच्छी क्वालिटी माशाल्लाह, टॉप क्लास क्वालिटी की। ये भी किकर खिला रहे हैं, ये देखें माशाल्लाह, ये दरख्त है किकर माशाल्लाह, ये भी खा रही हैं, बड़े शौक से खा रही हैं बकरियाँ सारी माशाल्लाह बिल्कुल। और बहुत ही प्यारी बकरियाँ माशाल्लाह सारी बिल्कुल ओरिजिनल है, एक नंबर प्योर गुलाबी। और इनकी आप क्वालिटी चेक करें माशाल्लाह, बहुत अच्छी क्वालिटी है, टॉप क्लास क्वालिटी है माशाल्लाह, खूबसूरत चीज़ें बिल्कुल, एक से बढ़कर एक चीज़ें बिल्कुल नायाब हीरे माशाल्लाह सारे। और इनकी आप क्वालिटी चेक करें, बहुत ही प्यारी क्वालिटी है, खूबसूरत चीज़ें बिल्कुल। ये देखिए माशाल्लाह, बहुत ही प्यारी चीज़ें, एक से बढ़कर एक चीज़ें, नायाब हीरे हैं बिल्कुल माशाल्लाह।